of Sofcon elevators. Sofcon elevators is a manufacturing company जो मैन्युफैक्चर करता है प्रोडक्ट्स लाइक लैंड ऑपरेटिंग पैनल, केबिन ऑपरेटिंग पैनल एंड केबिन्स को। इसके अलावा हम केबिन्स को कस्टमाइज करते हैं अपने कस्टमर की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इन स्टेनलेस स्टील, मिक्स स्टील और इन माइल्ड स्टील। Now I'm going to tell you about another product जो कि है एक ऑटोमेटिक मॉड्यूलर डोर जो आता है हमारे खुद के मैन्युफैक्चर किए हुए हेडर के साथ। इसके अलावा हम फुल डोर किट भी प्रोवाइड करवाते हैं। अगर आपको हमारी किसी भी प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं मिस गुलफ्शा से, जो हमारी सेल्स मैनेजर है। इसके अलावा अगर आप हमारे प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं Amazon या Flipkart से। Sofcon elevators, best solution for vertical transportation.